वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल फ्रेंड्स। तो आज हम देखने जा रहे हैं कि हम इस 2x2 को हम सोल्व कैसे करें। तो यार इतना कोई मुश्किल नहीं है, बहुत ही आसान है ये 2x2। अगर आप लोगों को 3x3 आता है तो आपके लिए बहुत ही आसान है, पर अगर नहीं आता तो फिर भी आसान ही है, फिक्र नहीं करनी। तो यार चलो शुरू करते हैं। बाकी अगर यार ये पीछे से जो सी आवाज़ें आ रही हैं इनको इग्नोर करना, वीडियो शुरू करते हैं। तो यार फिर इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं। यार इसका आज ज़्यादातर इसमें यही लगना है, बस आर यू आर प्राइम यू प्राइम, यही चार दो एल्गोरिथम लगने हैं। वो लास्ट ईयर में लगने हैं, वो बाद में बताता हूँ। पहले आपने ना इसका वाइट सेंटर, इसका पूरा वाइट साइड पूरी कर देनी है, सेंटर का है ना। तो वाइट साइड आपने इसकी सही कर देनी है। ये वाइट साइड कैसे करनी है, अगर तो आपने पहले देख लेना है कि कोई दो ना ऐसे बनते हों बाड़, इसको कहते हैं हम बाड़। ऐसे जैसे ये बाड़ बनी है ऐसे बने। अब हमें ये फ़र्ज़ करो मिल गई है, अब हमने ये उधर लगानी है। तो कैसे लगानी है ये मैं बताता हूँ। ये जो सा है ग्रीन और ऑरेंज, इसने आना है यहाँ पे ग्रीन के साथ। हमने क्या करना है, आर प्राइम डी, इसको ऊपर कर देना है। मिल गई। इधर से भी ऐसे ही साइड पे ले गए, जिस जोन सी साइड पे लगाना उसको नीचे ले गए, वापस किया ऊपर ले गए, बन गया। वाइट साइड बन गई। फिर से एक बार करके दिखाता हूँ। आपने देख लेना जी कोई ना बने जी बाढ़, जैसे कि अब यहाँ पे यार ये एक बन गई है। कलर मैच नहीं हुए इनके, कलर मैच करके बनानी है। अब जैसे कि यहाँ पे आनी है ऑरेंज के साथ, ये है ऑरेंज वाली आनी थी इधर। अब हमने ऑरेंज लगानी है जी इधर, इसको नीचे लेके ऑरेंज को सामने, ये लो ऑरेंज आ गई इधर। अब यहाँ पे कौन सी यहाँ पे ब्लू वाली लगनी है, मतलब कि ये फिर से वैसे ही इसके पास लेके आए, साइड पे किया। जिधर लगाना है उस वाली साइड को नीचे लेके आना है और मैच कर देना है। मैच हो गया, चलो जी ऊपर। अब ये यहाँ पे आपने ये लगाना है आर यू आर प्राइम, आर यू आर प्राइम यू प्राइम। चलो सॉल्व होगी। अब ये येलो वाली साइड को देखते हैं जी। येलो में आपने क्या करना है, यहाँ तो आपके पास केस आएगा जी एक ही बना होगा। यहाँ तो चारों के होंगे, कभी कभार वो हो जाता है, पर बास का यहाँ तो एक ही लगा होगा। जैसे कि ये आ गया, आपको मैं बना के दिखा देता हूँ। जैसे कि यार ये देखो, बस एक ही ब्लॉक है, बाकी तीन नहीं लगे। या तो चारों ही लगे आ जाएंगे, या फिर एक लगा आ जाएगा, या फिर तीन लगे आ जाएंगे। यहाँ पे आपने लगाना है जी आर यू आर प्राइम, आर यू आर प्राइम यू प्राइम, आर यू आर प्राइम यू प्राइम। ये ब्लॉक अब मेरे सामने है, वाइट वाला ब्लॉक मेरे सामने। यहाँ पे लगेगा चार बार, एक दो तीन चार। और ये भी ब्लॉक मेरे सामने है। अगर तो आपका ब्लॉक होगा ना इस साइड पे, मतलब कि ऐसे होगा आपका ब्लॉक, फिर इसने लगना है जी दो बार, आर यू आर प्राइम यू प्राइम। एक दफ़ा लग गया, ये दो दफ़ा लग गया। और हाँ एक और चीज़ कि अगर तो आप बना रहे हैं ना और आपने वाइट साइड बना लिया, तो आपने क्या करना है कि यार एक मिनट ज़रा ना मैं कर लूँ सॉल्व से। ये लो, अब ये बन गई है एक बार है। अब हमने ये नीचे लेके आ जाने, वही आर यू आर फ्रेम लगाना है। पर एक बात बतानी है कि ये हमने लगाया, इसका फेस नीचे आ गया। अब ये नहीं कि आप इधर जा गए इसको करो, आपने ऐसे करके बस इसको सामने लेके आना है। फिर से लगाना है आर यू आर फ्रेम यू फ्रेम, आर यू आर फ्रेम यू फ्रेम। इसका फेस नीचे चला गया। फिर नीचे वाली लेयर को घुमाना, ऊपर नहीं घुमाना, नहीं तो क्यूब फिर से सारा ख़राब हो जाएगा यार। तो जिस साइड पे होगा ना उसको यहाँ पे लेके आना है। ये नहीं कि आप जी उस साइड पे आपने क्यूब ऐसे कर दिया, ऐसे नहीं करना। उसको सामने लेके आना है, फिर आर यू आर प्राइम यू प्राइम। तो लो जी, ये बास का तो होता है कि आपका क्यूब भी बन जाता है, और उसके लिए दो एल्गोरिथम होना है, वो भी मैं आपको बताता हूँ। उसमें क्या होगा कि यार एक मिनट मैं ना लिख ही लेता हूँ वो एल्गोरिथम, ज़रा वेट करना।
तो यार हम आ गए अब वीडियो के फाइनल पार्ट में, जहाँ पे हमने करना है जी ये कॉर्नर सॉल्व। मतलब कि हमने वाइट साइड तो सॉल्व कर दिया है, नीचे से हमने येलो भी कर दिया है। अब हमने ये कॉर्नर कैसे सॉल्व करने हैं, ये तो हमारे हो गए नहीं सॉल्व। इसके लिए भी यार को बनाना नहीं है, ये दो एल्गोरिथम है, इनकी ना तस्वीर उतार लो, स्क्रीनशॉट ले लो। तो ये दो सिचुएशन आएंगी, मतलब कि एक में ये एल्गोरिथम लगेगा, दूसरी सिचुएशन में ये लगेगा। जैसे कि अब ये वाली सिचुएशन है जी, यहाँ पे कोई भी बाड़ नहीं बनी। वो बाड़ मैं आपको बताया था कि दो कलर आपस में मैच हो ना, तो उसको हम कहेंगे बाड़ बनी है ये। अब इधर कोई बाड़ नहीं बनी, हम यहाँ पे लगाएंगे दूसरा वाला एल्गोरिथम, ये वाला लगाते हैं एल्गोरिथम। तो ये लो जी हमारा सॉल्व हो गया। अब दूसरी सिचुएशन क्या थी, दूसरी ये थी कि दूसरी में ना आपको मिलेगी एक बाड़, जैसे कि ये है। अब ये जो सी बाड़ बनी है, हमने इसको रखना है अपने लेफ़्ट साइड पे, ऐसे नहीं रखना यार ये, क्योंकि इस साइड पे आ जाएगी, सोल्व नहीं होगा। इस साइड पे रखना है और लगाना है एल्गोरिथम आर यू आर प्राइम यू प्राइम आर प्राइम एफ आर टू यू प्राइम आर प्राइम यू प्राइम आर यू आर प्राइम एफ प्राइम। तो यार ये हमारा हो गया जी, 2/2 सोल्व हो गया हमारा। इतनी सी बात थी, आप लोगों ने 2/2 को पता नहीं क्या ही समझ लिया था। तो ये इतनी सी बात थी और क्यूब सोल्व हो गया। बस दो एल्गोरिथम लगे हैं, आप चाहो तो एक ही एल्गोरिथम में भी ये सोल्व कर सकते हो, क्योंकि ये सिचुएशन आ गई है हमारे पास। ये क्या हो गया, आपने ऊपर वाइट साइड सोल्व की, नीचे येलो साइड भी सोल्व कर दी। अब आपने ये वाली दूसरी, ये वो सिचुएशन आ गई जहाँ पे आपके पास बार है, आपने ये सोल्व किया, लो जी आपका हो गया क्यूब सोल्व। पर अगर तो आपके पास सिचुएशन आएगी ये जहाँ पे आपके पास बार ही नहीं है कोई, तो ये दूसरा एल्गोरिथम लगाना पड़ेगा, जो कि थोड़ा सा लंबा है पर आसान है। अगर आप लोग सीखें ना इसको, रोज़ मतलब कि करें, प्रैक्टिस करें इसकी, तो ये आसान है। लेकिन अगर आप लोग ये इसकी नहीं भी प्रैक्टिस करते, इसको यार गैप कर दो। जो सा है ये वाला एल्गोरिथम यही लगाना है, एक ही एल्गोरिथम से सीखना है आपने। बस देखना है ये सिचुएशन है, या इसको साइड पर कर दो, एक ही एल्गोरिथम से हमने भाई सीखना है। अब ये सिचुएशन में आपने ये नहीं देखना कहाँ से पकड़ना है क्या नहीं, क्योंकि उसमें तो आया था ना कि आपकी जो सी बाड़ बनी है आपने वो लेफ़्ट साइड पर रखनी है। इसमें नहीं देखना, इसमें जहाँ से मर्जी होल्ड कर लो, चाहे इधर से कर लो चाहे इधर से कर लो। और ये वाला एल्गोरिथम लगाना है जो हमने वो लगाया था, आर यू आर प्राइम यू प्राइम आर प्राइम एफ आर टू यू प्राइम आर प्राइम यू प्राइम आर यू आर प्राइम एफ प्राइम। ये एक दफ़ा लगाया, अब आपके पास बन के आ जाएगी ये बाड़, जो कि आप यहाँ पे रखोगे लेफ़्ट साइड पे, और फिर से वही एल्गोरिथम लगाओगे जो सा मैंने बता दिया है, आर यू आर प्राइम एफ प्राइम। ये चलो जी हमारा क्यूब सोल्व हो गया, इतनी सी बात थी। आप चाहे तो, पर ये जो सा दूसरा एल्गोरिथम है यहाँ से शॉर्टकट बन जाता है, क्योंकि आपको फिर बार बार एक एल्गोरिथम के बजाय दो एल्गोरिथम नहीं लगाने पड़ेंगे। ये आपके पास बार नहीं है, आप सिंपली ये वाला एल्गोरिथम लगाएं तो आपका क्यूब सॉल्व हो जाएगा। वैसे आपको दो दफ़ा एक ही एल्गोरिथम को लगाना पड़ेगा। तो यार इतनी सी वीडियो थी। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो यार कमेंट करो, शेयर कर लो, लाइक करो। और अगर तो आपको इसमें कोई नहीं समझ आई कि 2/2 कोई समझ नहीं आई कैसे करना है क्या, किसी पार्ट में अगर आपको नहीं समझ आई, तो यार कमेंट सेक्शन खुला है, उधर जाके कमेंट करो कि भाई यहाँ से हमें समझ नहीं आई, मैं वीडियो आपको दोबारा से बना के दिखा दूँगा। बाकी यार अगर आप लोग और भी वीडियोस के ऊपर डिटेल वीडियोस चाहते हो, जैसे कि ये गेड क्यूब है, ये 3/3 है, और ये वाला क्यूब जो सा मैं नया लाया हूँ, इसका कोई नाम ही नहीं पता यार, मैं इसको बैटल क्यूब कहना फ़िलहाल तो। इनके ऊपर अगर कोई डिटेल वीडियो चाहते हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो। मैं आपसे मिलूँगा एक नई वीडियो में, तब के लिए बाय बाय।